एक छोटे से गांव में माली भोला रहता था। उसके पास एक अनार का पौधा था, लेकिन उसमें सालों से फल नहीं आते थे। एक दिन एक तोता रोते हुए बोला, भोला, इस पौधे पर जादुई खाद डालकर देखो। भोला ने तोते की बात मान ली और खाद डाल दी। कुछ ही पलों में अनार का पौधा इतना बड़ा हो गया कि सैकड़ों अनार गिरने लगे। भोला उन्हें बेचकर अच्छा खासा अमीर हो गया। लेकिन समस्या तब शुरू हुई जब अनार रुक ही नहीं रहे थे। पूरा घर, आंगन और रास्ता अनारों से भर गया। घबराकर भोला ने रोकने वाली दवा डाल दी। पौधा अचानक शांत हो गया और भोला बैठकर रोने लगा। अरे, अब तो कुछ भी नहीं बचा। फिर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नहीं किया तो अनार भी नाराज हो जाएंगे।